नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक कफ सिरप जो साइनोवेंट डीएम यूनिवेंटिस कंपनी का है उसके बारे में डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। ये कफ सिरप हर प्रकार की खांसी के लिए समान रूप से उपयोगी है। इसके मेन कंपोनेंट है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोराफेरामीन मैलेट सिरप। दोस्तों, इस सिरप का उपयोग गीली और सूखी खांसी दोनों प्रकार की खांसियों में समान रूप से उपयोगी होता है। इसके कंपोनेंट डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है, जो कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एक एंटीटसिव होता है और ये कॉमन कोल्ड और फ्लू से होने वाली खांसी में तुरंत राहत प्रदान करता है। दूसरा इसका कंपोनेंट है फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो है ये डिकंजस्टेंट की तरह कार्य करता है। डिकंजस्टेंट का मतलब होता है बलगम को ढीला करके अब जो भी रुकावट होती है उसको साफ करने का कार्य करने वाला एक घटक। और तीसरा है क्लोराफेरामीन मैलेट। क्लोराफेरामीन मैलेट जो होता है ये एंटीहिस्टामिन होता है। एंटीहिस्टामिन जो होते हैं ये एलर्जी उत्पन्न करने वाले तत्वों को रोकने वाले कंपोनेंट होते हैं और ये कॉमन कोल्ड से संबंधित जो भी एलर्जीज होती हैं उनको रोकने का काम करता है। ये जो कफ सिरप है ये एडल्ट डोज है, ये 5 से 10 ml सुबह शाम दी जा सकती है। लेकिन इसको उपयोग करते समय अगर आधे घंटे तक पानी नहीं पिया जाए तो ये इफ़ेक्टिव रूप से कार्य करता है। इसकी पैकिंग है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये कंपोनेंट इसमें लिखे हुए हैं, ये कंपनी है। ये बिल्कुल सेफ़ है खांसी के लिए। अभी जो बदलते मौसम में जो खांसी हो रही है उसमें ये बहुत उपयोगी है। धन्यवाद।